तो फ्रेंड्स, आज ये है हमारे पास टॉरेक्स सिरप। ये खांसी के लिए यूज किया जाता है। जब किसी को खांसी होती है, सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी होती है, तो वहां पर इस सिरप का यूज किया जाता है। इसके अगर हम डोज की बात करें तो जो चाइल्ड होते हैं इसको सिरप को उसको हाफ टी स्पून दे सकते हैं, और जो एडल्ट होते हैं उसको फुल टी स्पून इसको दे सकते हैं गर्म पानी के साथ। अगर आप इसको गर्म पानी के साथ लेंगे तो आपको जल्द ही इससे आराम मिल जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर